आज हम बताएंगे एक्स प्रो का क्लच प्लेट कैसे चेंज करते हैं और क्या क्या खोलना पड़ता है। तो सबसे पहले 3 बोल्ट खोलना पड़ेगा। देखिए ये हम लूज़ किए हुए खोल दिए और उसके बाद ये कैप निकालें। उसके बाद 19 नंबर का गोटी से यहाँ पे एक नट है, ये 19 नंबर का, इससे इसको खोले हम लूज़ करके रखे हैं कि ताकि टाइम ज़्यादा ना लगे। इसका क्रैंक पूरा ख़राब है, इसके लिए हम इसको खोल रहे हैं इंजन। ये खोलने के बाद देखिए ये बोल्ट खुला, इसके अंदर एक वाशर है, दिखाते हैं। देखिए एक वाशर है इसके अंदर, ठीक है, और ये एक बोल्ट, ये दोनों ओपन किए। उसके बाद ये 4 बोल्ट खोलना है क्लच के लिए, हम लूज़ करके रखे हैं। जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। लूज़ किए इसलिए कि ताकि टाइम ना लगे। तो देखिए 4 बोल्ट लूज़ हो गया। उसके बाद 4 स्प्रिंग ऐसे निकाल लीजिए। तो इसका 1 नंबर का बोल्ट खोलना है, 19 नंबर का हमको। तो हम थोड़ा सा कैमरा को ऐसे कर लें, प्लेस मिलेगा। एक सेकंड, थोड़ा अच्छे करना पड़ेगा। ये गोटी से इसको लूज कर लें इस तरीके से। ज़्यादा टाइट है। पेट्रोल कितना सेटा सेटा पेट्रोल क्या जो पेट्रोल लगी उल्ला ले ले वाह तू दिया दे हां अंडा मारी हैं एक सेंटर, इसके अंदर एक वाशर है। अंडा आई ओडे तू दिया रो अंको वाले होजिंग, ये होजिंग है। हैं कांटा भाई लो मनसे नेता प्रश्न था कैरेंक ट्रायंगो हाँ, पिस्टन प्रश्न ಇಲ್ಲ पिस्टन कैरेंक, इधर पिस्टन, एक क्लच बुश। ಅದಕ್ಕೆ ಮಾತಾಡೋ ಅರ್ಥ ನೋಡ ಇದು ಟ್ಯಾಂಕ್ ಈ ಕುಪ್ಪಿ ಬಿಡಿ ನಾನು ಉದಿಯೋಳ ये 10 रुपए पेट्रोल है तो वो चलो कोई तो ये इसका ऊपर से लॉक लगा है, इसको भी निकाल लीजिए। उसके दिलोड़ दा ಇದು होना के ये खुल जाएगा, लॉक ठीक है। ये लॉक, उसके बाद ये हां नीचे रिया बूश है, ठीक है। ये बूश को निकाल लीजिए, लॉक निकालने के बाद ये बूश निकाल लीजिए। हेलो अन्ने नो नूराटो भाई इने ट्रू जाजो हैं आड़ो। इसके बाद इसके अंदर में एक क्लच है, इसके अंदर में कोई वाशर नहीं है, ठीक है। इसका स्प्रिंग, ये इधर इसका पिनियन है, वाल पंप। यही एक्स प्रो का अभी फिटिंग हम बाद में करेंगे कि हमको पूरा इंजन खोलना है। ये पूरा इसका कैरेंक है, देखिए पूरा ख़राब हो गया ये पिन कैरेंक इसका। हम उसका रिपेयर करेंगे पूरा इंजन, इसलिए यहाँ इसका क्लच का ही हम खाली बताए हैं।